सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अवर न्यू ब्लॉग। सो गाइस, अभी हम लोग आ चुके हैं अपने नए ब्लॉग के साथ और अभी जस्ट पूजा करके बाहर आया हूँ क्योंकि यार आज पूजा कर ली। तो मेरी पूजा दिन की क्योंकि सुबह की पूजा ऐसे स्टार्ट होती है ताकि पहले ना मंदिर पे पूजा कर लेता हूँ, उसके बाद घर की पूजा होती है, उसके बाद सारे अपने काम होते हैं। तो ऐसा है। और अभी फ़िलहाल तो मौसम बहुत ही ऐसे तो बढ़िया कह सकते हो आप, लेकिन क्या करें, धूप नहीं है, धूप का नामो निशान नहीं है। और अभी फ़िलहाल मुझे ना थोड़ा सा गले में खराश हो चुकी है और आंखों में पानी आ रहा है, तो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। सो गाइस, तो एक बड़ी सी आपको न्यूज़ दे देता हूँ कि अपनी जो गाड़ी है और ऑलरेडी मस्त सेट हो चुकी आ चुकी है। और मैंने बोला था थोड़ा सा चेंज करवाऊँगा, तो मैंने ये चेंज करवा दिया बिकॉज वो वाली हेडलाइट थी ना, वो अच्छे से उनकी फोकस नहीं देती थी, जो हमको लाइट चाहिए वो नहीं देती थी। मैंने चेंज करवा के ये वाली इसमें डल सकती थी क्योंकि ये यूनिवर्सल है इसके लिए, तो मैंने ये वाली डलवा दी। और ये क्या मस्त से अपनी गाड़ी का इंजन बन के आ चुका है। वैसे तो गाड़ी तो वैसे भी गंदी है क्योंकि अभी मानसून सीज़न है, सारी जगह पे कीचड़ ही कीचड़ है, तो इसलिए वजह से मैंने अभी तक गाड़ी नहीं धुलवाई है। और मैंने यहाँ का एक जो होता है प्लेट वो निकलवा दी क्योंकि उसमें भी थोड़ा सा काम होना है। और बाकी का थोड़ा सा काम अभी यहाँ पे है, जो ये जो तारे वारे दिख रही है ना, इन सभी को भी गायब करना है, तो वही वो भी काम एक चलने वाला है, तो वो भी हम लोग खत्म करेंगे। वैसे तो अभी ऑल तो गाड़ी अपनी बन के आ चुकी है। और मुझे ये वाला एक पार्ट इंटरेस्टिंग लगा कि ये सारा निकल चुका है। अगर इसमें ये वाला हैंडल बार जो है वो ऐसे सिंपल डाल दे तो मस्त कैफ़े रोड हो जाएगी। पीछे से थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, हालांकि अगर पीछे से थोड़ा सा चेंज करें तो ये कैफ़े लग सकती है। और इसका ना शेल नहीं चल रहा था, तो मैंने शेल भी डलवा दिया, तो ये शेल से भी स्टार्ट हो जाती है। तो ये भी मतलब कि बैटरी इसकी बिगड़ चुकी थी, तो बैटरी भी हमने डलवा दी है। तो ऑल दो ऑफिस इसका सारा काम हो चुका है, कुछ छोटा मोटा बाकी वो तो टचअप करते रहेंगे हम लोग। सो गाइस, तो फिलहाल अभी हो चुकी है शाम और बज चुके हैं 6 और मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा नदी पे घुमाते हैं क्योंकि कितने दिन हो गए, मतलब कि लास्ट हम लोग गणपति विसर्जन पे गए थे, बस उससे के बाद हम लोग गए नहीं। तो मैं सोचा चलो यार थोड़ा सा उधर घुमाते हैं, दिखाते हैं क्या हाल है। और वैसे सनसेट हो रहा है, तो एक मस्त सा अपना क्लिप आ जाएगी सनसेट की, इसलिए आते हैं हम लोग। सो गाइस, तो यार अभी हम लोग नदी पे पहुंच चुके हैं और यहाँ पे तो यार पानी बढ़ चुका है नदी में बहुत ही ज़्यादा। मतलब कि हम लोग वहाँ जो ये ग्रास दिख रही है ना, वो सारी बाहर होती थी, तभी सारी के अंदर ही अंदर है, मतलब कि अंदर यहाँ तक पानी आ चुका है, तो इससे नीचे था पानी। सो गाइस, तो यार काफ़ी ज़्यादा पानी आ चुका है और अभी मैं जिस यहाँ पे घूमने आया, मैंने सोचा चलो यार नीचे जाऊँगा, अच्छे से देखेंगे क्या है क्या नहीं, क्योंकि यहाँ तो पानी पानी भरा हुआ है, क्या करें अभी लोग। तो चलिए चलते हैं उस तरफ, देखते हैं हम लोग। तो यार कुछ ऐसा दिख रहा है अभी नज़ारा, तो यहाँ से हम लोग ऊपर जा सकते हैं ये टावर की तरफ, तो हम लोग यहाँ टावर की तरफ ऊपर जा सकते हैं। और बादल भी क्या मस्त दिख रहा है। और यहाँ पे अगर नीचे आओ तो यहाँ पे अभी तो पानी का पानी दिख रहा है भाई, मीन्स कि जब हम लोग गणपति विसर्जन के लिए आए थे ना, तो वो जो पत्ते दिख रहे हैं ना, उस तरफ हम लोग गए थे, तो अभी वहाँ तक तो सारा ही पानी का पानी है भाई। और मुझे भी सर्दी हो चुकी है आज, बहुत ही भयानक सर्दी हुई है भाई, तो उसकी कुछ दवाई करनी पड़ेगी क्योंकि एक नाक बह रही है, एक नाक वैसी की वैसी है, सांस अभी एक ही नाक से ले रहा हूँ, एक नाक पूरा ब्लॉक हो चुका है अभी। सुना गाइस, बादल गरजने की आवाज़ है, लेकिन वो उस तरफ से आ रही है, शायद से वहाँ पे कहीं भी रेन अगर हो रही हो तो पता नहीं। हमारी तरफ तो पूरा खुला आसमान है, वहाँ तक वहाँ पर देखो बादल भी छाए हुए हैं, उधर कुछ भी ऐसा दिख नहीं रहा है, नॉर्मल मौसम। और यहाँ पर देखो क्या है यार, यहाँ पे क्या मौसम है। और मैंने सोचा था सनसेट का एक मस्त शॉट ले लेंगे, लेकिन क्या करें, सन ही सेट हो गया।
सो गाइस, तो चलिए अभी चलते हैं घर पे, क्योंकि सनसेट तो हम लोग शूट नहीं कर पाए। तो से बाय बाय टू रिवर, जय माता जी। एंड हो गाइस नाइस, मुझे मिला मोर का मोर पंख मिला यार, बहुत सारे पड़े हुए हैं यहाँ पे। अच्छा है, चलो कोई बात नहीं, थोड़े से बिगड़े हुए लेकिन हम लोग ले लेंगे। वन मोर। इसमें इसका पंख नहीं है, मतलब कि जो ये वाला आता है ना, ये नहीं है। देखो एक यहाँ पे हमको मिला, लेकिन ये वाला ना थोड़ा सा छुटकू सा है, छोटा है। कोई बात नहीं, चलिए छोटा मिलेगा। तो ये मैं इकट्ठा करता रहता हूँ, पहले भी इकट्ठा करता था, इकट्ठा करके मैंने बहुत सारे किए थे। तो ये मैं भिजवा देता था मामा के घर, क्योंकि उनको चाहिए थे वो उनसे कुछ डेकोरेशन करने के लिए, या फिर किसी को चाहिए होंगे, तो वो मामा ले गए। अभी मेरे पास घर पे कोई नहीं, एक भी पंख नहीं है मोर का। तो चलिए कोई बात नहीं, हमको मिल गए थोड़े से, और अब इसको ना दूसरी इकट्ठा करेंगे। अभी फ़िलहाल तो चलते हैं घर पे सीधा, अगर रास्ते में कोई मिल गया तो ज़रूर से उठा लेंगे हम लोग। सो गाइस, तो यार मैं घर पे जा रहा था और जस्ट मैंने देखा तो यार क्या ये फॉर्मेशन क्या मस्त बन रही है यार। बल्कि उस तरफ से देखो यार, पूरे बादल में बारिश भरी हुई है, और इस तरफ देखो, और ये वाला अभी अभी जस्ट चेंज हुआ है थोड़ा सा। नेचर इज़ ए नाइस गाइस, वेरी ब्यूटीफुल। तो चलिए अभी तो हम फाइनली चलते हैं घर पे, बिकॉज की लेट भी बहुत हो चुका है अभी। तो चलिए चलते हैं घर पे। सो गाइस, तो ना यार बादल जो बादल गरज रहे थे ना, तो वो इसकी मतलब कि बारिश आ रही थी वहाँ से उस तरफ से। तो अभी मूसलाधार बारिश स्टार्ट हो चुकी है गाइस। तो क्या यार देखो, मतलब कि क्या ही छूटे आ रहे हैं, क्या ही ये झूम रहा है भाई, क्या यार बारिश हो रही है। देखो बड़ी बड़ी बूंदें गिर रही है भाई, ये जो सारी आप देख रहे हो ना, सारी की सारी बूंदें गिर रही है, बड़ी बड़ी बूंदें गिर रही है। सो गाइस, तो नाउ फाइनली अभी अपना खाना बन चुका है। तो गाइस खाना में आज मस्त से छोले, क्योंकि छोले चने जो आते हैं ना, उसकी सब्ज़ी और साथ में पूरी बनाई है। तो हमारे घर में भटूरा कम बनता है, क्योंकि मैदा हम लोग कम यूज़ करते हैं। हाँ, नान बनती है जो कि मैदे से ही बनती है, लेकिन भटूरे किसी को नहीं पसंद, नान पसंद है। लेकिन नान बनाने में टाइम चाहिए, टाइम नहीं था ज़्यादा, इसलिए हमने आज पूरी बना दी है। तो चलिए खाते अपने छोले साथ में पूरी।